Hello everyone, welcome to my channel. My mind is art. Hello everyone and welcome to my channel. My mind is art. So in today's video, I am going to share with you 5 tips on how you can stay healthy on a vacation. So I am in Dubai right now. I am on a vacation myself. And honestly, it's very difficult if you do not plan it wisely and smartly enough to stay healthy on a vacation. And one thing I would like to tell you is कि अगर आप लाइफ में कभी वेकेशन नहीं लेते और अब आप वेकेशन पे जा रहे हो, then take it easy. It's okay अगर आप 1 week, 10 days के लिए हेल्दी रूटीन नहीं फॉलो करोगे, that's okay, that won't break your progress. But then again, you need to be a little mindful of what you are eating, of how you are living, or how you are like spending your money on food and drinks. So yeah, I'm going to share with you 5 tips that will be of much help to you. So without any further delay, let's get started. Number 1, walk. Whenever you are on a vacation and you have the time and you have the option of walking, choose to walk. I know it gets tiring. I am myself tired. I am clogging 12,000 steps every day minimum. And it's really, really tiring. My knee hurts, honestly. But yeah, it's a very good option to stay fit. And you can also go to the gym, which is like generally all the hotels have gyms these days. So if you can manage, then go and work out just for 30 minutes and that is also good to go. But yeah, walking is a very good tool for you to stay fit on your vacations. कहीं भी छोटी-छोटी जगहों पे जाना है, थोड़ी दूरी पे जाना है, तो आप कोशिश करो कि आप चलकर जा रहे हो. आपका होटल में रूम फर्स्ट या सेकंड फ्लोर पर ही है, तो कोशिश करो कि आप स्टेयर्स यूज करो एंड सो ऑन. The next thing that you need to take care of is avoid mindless snacking and उसके लिए carry healthier options. So अब जब हम vacation पर होते हैं, we always tend to carry various chips and chocolates and soft drinks and so many things along with us, जिसकी वजह से अगर हम एक जगह से दूसरी जगह जा रहे हैं गाड़ी में, तो हम लोग हमेशा उसे स्नैक करते रहते हैं. या कभी कुछ खाना नहीं मिला तो हम चिप्स चॉकलेट इजिली बाय कर लेते हैं, खा लेते हैं. सो इसकी जगह आप क्या कर सकते हो, यू कैन कैरी प्रोटीन बार्स, यू कैन कैरी डाइट कोक फ्रॉम होम इफ यू कैन, और नहीं तो वो तो हर जगह मिल जाती है. यू कैन परचेज डाइट कोक और हेल्दियर ऑप्शन लाइक सो. एंड या सो आप नट्स कैरी कर सकते हो, आप फ्रूट्स कैरी कर सकते हो, आप प्रोटीन बार्स कैरी कर सकते हो. इंस्टेड ऑफ चिप्स यू कैन कैरी बनाना चिप्स, लाइक इंस्टेड ऑफ पोटेटो चिप्स यू कैन कैरी बनाना चिप्स एंड सो ऑन. मखाना वेरी गुड ऑप्शन. सो अगर आपको ऐसे स्नैकिंग की आदत है, देन मेक श्योर कि आप माइंडलेस स्नैकिंग ऑफ चिप्स एंड चॉकलेट्स और पैक्ड फूड इतना अवॉइड करो. इंस्टेड कैरी हेल्दियर ऑप्शन विद यू, सो दैट आप इतना ज्यादा फालतू का खाना ना खाओ. एंड समटाइम्स इट्स ओके अगर आपका कभी मन भी कर रहा है, अगर आपने 10 दिन की ट्रिप में 3 चिप्स के पैकेट खा भी लिए, सो दैट्स ओके, डोंट फ्रेट अबाउट इट. बट या आप ये नहीं कि आप हर रोज एक चिप्स का पैकेट खा रहे हो, दैट इज गोइंग टू हार्म योर हेल्थ वेरी बैडली लाइक. सो या प्लीज टेक केयर ऑफ दैट. थर्ड पॉइंट इज हाइड्रेट वेल. अक्सर ऐसा होता है कि जब भी हम वेकेशन पे जा रहे हैं, चाहे वो कोई ट्रॉपिकल प्लेस है या फिर कोई माउंटेन एरिया है, हमेशा हाइड्रेशन सफर करती है हमारी. आई माई सेल्फ एन आई केम हेयर, आई एम इन दुबई राइट नाउ, सो द फर्स्ट डे आई डिड नॉट हाइड्रेट वेल बिकॉज यहाँ पे पानी की अवेलेबिलिटी थोड़ी कम थी, हमें पता नहीं था. एंड द वॉटर वी आर गेटिंग इन अर रूम इज मिनरलाइज वाटर, सो इट टेस्ट डिफरेंट एंड इट टुक मी टाइम टू अडाप्ट माई सेल्फ टू दैट टेस्ट. So I did not drink a lot of water and because of which raat ko sote hue I got such a bad calf cramp, it pained so much. But then again uske baad se I realized and I started drinking more and more water and now I am choosing to at least drink 2 liters water in a day because that is the bare minimum that I need personally. In Delhi I drink around 4 liters of water but I am trying to make sure to drink at least 2 liters of water here in Dubai now. So yeah, hydration, it always gets suffered. So please make sure कि आप bottles, छोटी छोटी bottles आती है वो अपने साथ carry करो जब भी आप अगर travel कर रहे हो इधर से उधर, एक जगह से दूसरी जगह, या फिर होटल में आकर सुबह उठ के आधा लीटर पानी पी जाओ, रात को आकर आधा लीटर पानी पी लो, तो 1 लीटर तो वैसे ही हो गया. बाकी 1 लीटर वाटर आप पूरे दिन में डिवाइड करके पी सकते हो, अपने साथ कैरी करो. एंड या दैट इज वेरी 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 इंपॉर्टेंट टू स्टे हाइड्रेटेड, अदरवाइज इट विल कॉज डिहाइड्रेशन एंड डिहाइड्रेशन विल ब्रिंग अलॉन्ग विद इट अ होल लॉट ऑफ प्रॉब्लम्स. Now let's move on to the next tip. The fourth one is carry whey protein. So protein, as we all know how important protein is. Protein also helps us to stay fuller for long. So अपने साथ whey हमेशा carry करो. मैं जो whey recommend करती हूँ वो food strong का whey है. It comes in sachet packing. So that way it becomes very easier for us to carry whey on the go. अब आप इतना बड़ा डब्बा तो carry नहीं कर सकते ना, but अगर एक छोटा सा sachet होता है, I'll show you.
पाउच इन विच आई एम कैरिंग द वे. सो ये इस तरह की ऐसे पाउचेस में आता है फूड स्ट्रॉन्ग का वे, एंड यू कैन इजिली कैरी दिस. अगर आपको गाड़ी में भी जाना है, अपने होटल से कहीं जा रहे हो, तो इसको लेके जाओ. यू जस्ट नीड वाटर टू ड्रिंक इट, लाइक यू नीड हाफ अ ग्लास वाटर, वन ग्लास वाटर, यू जस्ट मिक्स इट एंड इट गेट्स मिक्स विद अ स्पून एज वेल. सो इट्स वेरी कन्वीनियंट. एंड अगर आप होटल में हो ब्रेकफास्ट में, तो आप तब भी खा सकते हो. लंच डिनर कभी स्नैकिंग की बहुत ज्यादा मन कर रहा है, भूख लग रही है बहुत ज्यादा, तो ये क्विक स्नैक आप ले सकते हो. इट्स हेल्दी, इट्स लो इन कैलरी एंड या इट्स प्रोटीन. सो इट ऑब्वियसली टेक्स टाइम टू डाइजेस्ट एंड इट कीप्स यू फुलर फॉर लॉन्गर. एंड द लास्ट स्टेप इज डोंट गेट एक्साइटेड विद द बुफेज एंड द फूड वेयर यू आर ट्रेवलिंग. सो यू नीड टू प्लान इट वेल. मोस्ट ऑफ द टाइम्स हमारे होटल बुकिंग्स में हमारा ब्रेकफास्ट इंक्लूडेड होता है, एंड ब्रेकफास्ट जनरली बुफेज होते हैं. उसमें कार्ब्स होते हैं, तो सारी ब्रेड्स होंगी, ऑल सॉर्ट्स ऑफ ब्रेड, ऑल सॉर्ट्स ऑफ फैटी डिशेज, चीज, एंड देर आर सो मेनी अनहेल्दी आइटम्स अलॉन्ग विद अ फ्यू हेल्दियर आइटम्स एज वेल. एंड मोस्ट ऑफ द टाइम्स वेजिटेरियन ऑप्शन में प्रोटीन की चीजें तो बहुत ही ज्यादा कम होती है. सो What you can do is choose a healthy, अगर आपको वेजिटेरियन हो आप और आपके पास ऑलरेडी ऑप्शन नहीं है, तो तब आप एक प्रोटीन का सैशे ले सकते हो, दैट इज अ गुड ऑप्शन. बट या आई वॉज सेइंग कि आपको प्लान करके अपना बूफे में मील प्लेट करना. यू कैन स्टार्ट विद फ्रूट्स, अ सोर्स ऑफ हेल्दी फैट्स, प्रोटीन एंड कार्ब्स. अब एग्स खाते हो तो वेल एंड गुड, यू लाइक मोस्ट ऑफ द टाइम्स वी गेट एग्स, उसको एग्स खा लो, ऑमलेट खा लो, अदरवाइज हैव अ ग्लास ऑफ मिल्क, मिक्स वे प्रोटीन इन इट, एंड देन हैव अ साइड स्मॉल पोर्शन ऑफ कार्ब्स लाइक पोहा, चिड़, जवे, और मे बी डोसा, उत्पम, परांठा एंड छोले एंड सो ऑन. अदरवाइज यू कैन ऑल्सो टेक चिकन सॉसेजेस, और प्लीज अवॉइड ब्रेड्स ऑफ ऑल सॉर्ट्स. समटाइम्स वन और टू डेज इट्स ओके, बट रोज रोज अगर आप ये कार्ब्स खाओगे इतने ज्यादा, फॉर एग्जाम्पल ब्रेड बटर और क्रोसॉन और वॉफल, देन दैट इज नॉट हेल्दी. सो यू नीड टू अवॉइड दैट. आई पर्सनली हैड वॉफल्स टू डेज बिकॉज आई डोंट गेट इट इन इंडिया, लाइक मी पर्सनली आई डोंट गेट इट एट होम. सो आई वॉन्टेड टू ट्राई इट एंड इट वॉज नाइस, बट अब अगर मैं उसको रोज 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 खाऊंगी, सो दैट इज नॉट हेल्दी. एंड इफ अगर मुझे रोज खाना है, आई कैन, आई मीन यू कैन, बट देन स्मॉल पोर्शन. ये नहीं कि अब इतना पूरा बड़ा वॉफल ले रहे हो, उसका वन फोर्थ पोर्शन लो एंड दैट इज ओके. यू कैन हैव दैट मच एवरी डे, बट अगेन प्लीज बैलेंस योर मील. क्या अपने मील में कोई और कार्ब सोर्स नहीं ले रहे हो, आप प्रोटीन ऐड करो, फ्रूट्स ऐड करो, फाइबर ऐड करो. कार्ब्स के लिए छोटा सा पोर्शन वॉफल का ले लिया. सो या दीज आर ऑल द फाइव टिप्स दैट आई वॉन्टेड टू शेयर. इफ यू आर गोइंग ऑन अ वेकेशन, ऑल द बेस्ट, हैव फन, take a lot of pictures and enjoy. And also please remember that staying healthy and staying fit will help you go on many more vacations. So always take care of your health, and yeah, I will see you in my next one. Till then, bye bye, take care.